देखिए यहाँ काली खांसी जिसको कुकुर खांसी या हुपिंग कफ भी कहते हैं। तो पहला नंबर तो ये हुआ कि ये बैक्टीरियल डिजीज है ना, जीवाणु से होने वाला रोग है। क्लियर है। और दूसरा नंबर ये होता है छोटे बच्चों में ज़्यादा होता है। कौन से बैक्टीरिया के द्वारा होता है? तो बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा। किसके द्वारा होता है? बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। तो यहाँ से 3-4 पॉइंट क्लियर हो गए, है ना। एक तो काली खांसी को और क्या कहते हैं? कुकुर खांसी या हुपिंग कफ कहते हैं। और ये प्राय होता किस में है? तो प्रायः बच्चों में होता है। और कौन से बैक्टीरिया के द्वारा होता है? तो ये होता है बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। संक्रमण, तो ये रोग ग्रसनी की कोशिकाओं में वायु द्वारा होता है। मतलब अगर पूछा जाए कौन सी कोशिका को अफेक्ट करता है, तो ये ग्रसनी की कोशिका को। और किसके द्वारा ये होता है? तो वायु द्वारा अफेक्टेड होता है। क्लियर। लक्षण क्या होता है? बच्चों को बहुत देर तक कष्टदायक, और वैसे काली खांसी में यही ज़्यादा मतलब ये समस्या कर देता, बहुत देर तक कष्टदायक खांसी आती है। मतलब खांसी काफ़ी देर तक लगातार आती है और गला सूख जाता है, शुष्क हो जाता है। यहाँ तक कि खांसते खांसते बच्चे मल मूत्र तक त्याग देते हैं। मतलब इतना ज़्यादा भयंकर हो जाती है। और खांसी तब बंद होती है जब खांसते खांसते थोड़ा सा स्राव निकल जाता है ना। अब स्राव हो सकता है वो बलगम के रूप में, या बलगम विद कभी कभी तो ब्लड भी आ जाता है। क्लियर है। तो ये आप अपने हिसाब से लक्षण लिख लेना, बाकी इसमें कुछ काटने की आवश्यकता नहीं है। क्लियर है। और लक्षण याद भी करने की आवश्यकता नहीं, एक बार अच्छे से लिख लोगे तो ये सारी चीज़ें याद ही रहती है ना। बस इसमें ज़्यादा याद करने वाली चीज़ें जो जैसे ऐसे जिनको बनाकर नहीं लिख सकते हो, वो जैसे होता है कि काली खांसी को कुकुर खांसी कहते हैं, ये होता है बैक्टीरिया का नाम, है ना। इसको आप बनाकर नहीं लिख सकते हो। कौन सी बैक्टीरिया के द्वारा होता है? बोर्डीटेला पेस्टिस। बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। ज़्यादा ये बच्चों में होता है। चलिए अब इसका रोकथाम क्या होता है ना, रोकथाम एवं उपचार। तो जो प्रोफाइलैक्सिस या ट्रीटमेंट होता है, बच्चों को भीड़ भाड़ से दूर रखना चाहिए ताकि और किसी को ना फैले, है ना। और छींकते व खांसते के समय नाक व मुंह पर रुमाल रखना चाहिए। और बच्चों को समय समय पर डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए। नहीं, डीपीटी, डीडीपी नहीं, डीपीटी का टीका लगाना चाहिए। एक्चुअली डीपीटी का मतलब डिप्थीरिया का टीका होता है। ये 3-4 रोग के लिए कामगार होता है। समझ में आया? तो काली खांसी क्लियर है। काली खांसी एक तो डीपीटी का टीका लगवाना चाहिए, बच्चों को भीड़ भाड़ से दूर रखना चाहिए, खांसते व छींकते समय मुंह पर रुमाल का प्रयोग करना चाहिए। कौन से बैक्टीरिया के द्वारा होता है? बोर्डीटेला पेस्टिस बैक्टीरिया के द्वारा होता है। आई होप ये क्लियर हो गया होगा, है ना।